तो आज दोस्तों मैं ट्रेन चलाऊंगा। उसके पहले मैं ट्रेन को रोक लेता हूँ। रुक जा भाई। तो चलो दोस्तों मैं ट्रेन में चढ़ जाता हूँ। उसके बाद मैं ट्रेन को चालू करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो चलो मैं चालू अब कर रहा हूँ। चलो अब देखो धूमधाम से बम फटेगा। देखो फिर उसे बम फट रहा है, आप लोग देख सकते हो। तो मेरे को ट्रेन चलाने में बहुत मज़ा आता है। दोस्तों आप लोगों को कैसे मज़ा आता है कमेंट में हमको बताओ।